दोस्तों आपको पता है दांत किटकिटाने को और सिसक सिसक के रोने को इंग्लिश में क्या कहते हैं? चलिए आज सीखते हैं। गुनगुनाना हम, छींकना स्नीज, डकार लेना बर्प, खराटे लेना स्नोर, उबासी लेना यॉन, सिसक के रोना सॉब, दांत किटकिटाना चैटर। इसी तरह से इंग्लिश वर्ड सीखने के लिए फॉलो अस। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना बिल्कुल मत भूलना। बाय।